नाक से पानी बहना, नाक ट्यूबवेल की तरह चलना, छींकें, आंखों से पानी आना, गले की खराश, जुकाम, मौसम की तब्दीली, सुबह उठते ही छींके शुरू हो जाना। मैं हूं आपका होस्ट शबीर सामटिया और आप देख रहे हैं कंप्लीट हेल्दी टिप्स। नाक से पानी बहना, नाक ट्यूबवेल की तरह चलना, ये बाज़-औक़ात सर पे चोट लगने की वजह से नाक से मुतवातिर पानी बहना शुरू हो जाता है। ये नाक और दिमाग के दरमियान में हड्डी होती है, बाज़-औक़ात वो सील लीक हो जाती है। ये न्यूरोसर्जन का या ईएनटी का काम होता है, वो इसको देखता है। आज हम बात करते हैं नाक से पानी बहना जो मौसमी तब्दीली की वजह से होता है, एलर्जी की वजह से होता है, डस्ट की वजह से होता है। जैसा कि गर्मियां ख़त्म हो रही हैं, सर्दियां स्टार्ट ले रही हैं, इस मौसम में नाक से पानी बहना, छींके आना, नाक में गले में खराश होना, नाक में खराश होना, उसका मैं आपको आज ज़बरदस्त किस्म का आसान सा टिप्स बताता हूँ। कि एक ऐसी चीज़ बताता हूँ जिसको आप इस्तेमाल करें कहवे की सूरत में और आपका छींकू से छुटकारा, नाक बहने से छुटकारा, आपका मसला हल। उसके लिए बेहतरीन चीज़ क्या है कि 2 लौंग लेंगे, 3 दाने लौंग के, बिमाई टोपी मुकम्मल लौंग, और 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा लेंगे और मिलट्ठी का टुकड़ा लेंगे और पुदीने के 7 पत्ते लेंगे। इसका 2 कप पानी में डालेंगे और इसका कहवा बनाएंगे। हस्बे ज़ायक़ा इसमें चीनी डालेंगे। ये कहवा आपने सुबह शाम लेना है। इंशाअल्लाह ताला 3 दफ़ा लेने से आपकी छींकें, आपका बहता हुआ नाक, नज़ला ज़ुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये इंतहाई मुजरब है। ऐसे लोग जो इसके साथ कुछ खाने का भी कहते हैं कि कोई चूरन हो, उनके लिए है। जो कहते हैं कि हमारा नज़ला सर्दियों में दायमी रह जाता है, उनके लिए साथ एक चूरन बताता हूँ, वो इस्तेमाल करें। साथ ये कहवा दिन में 2 दफ़ा लिया करें। चूरन के लिए क्या लेंगे? भुने हुए चने आधा किलो, 4 मग्ज़ 3 छटांग, सौंफ 3 छटांग, खसखस 3 छटांग, इन सब चीज़ों को पाउडर कर लेंगे, ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद 2-2 चम्मच 1 कप गर्म दूध के साथ सुबह शाम लें। इंशाअल्लाह ताला पूरी सर्दियाँ आपको नाक बहने का इश्यू नहीं होगा, गले में खराश का इश्यू नहीं होगा, गले में बलगम का गिरने का इश्यू नहीं होगा। साथ कहवा भी लेना है जो बताया है मैंने। ये बेहतरीन है, लाजवाब किस्म की चीज़ है। ये उन लोगों के लिए है जिनका नाक ऐसे बहता है जैसे ट्यूबवेल हो, ऐसे नाक से पानी बह रहा हो जैसे नाला चल गया हो। ये उन लोगों के लिए है। एलर्जी होती है, सुबह उठते हैं तो छींकें शुरू हो जाती हैं, ये उन लोगों के लिए है। मौसमी एलर्जी, मौसम की तब्दीली, गर्मी ख़त्म सर्दी शुरू होने में जो चेंजिंग आ रही है मौसम की, इसकी वजह से एलर्जी, गले की खराश और हल्की खांसी, उसके लिए ये कहवा और ये चूरन इंतहाई लाजवाब है। खुद भी इस्तेमाल करें और अपने बच्चों को भी इस्तेमाल कराएं और दोस्तों को भी बताएं। ऐसे लोग जो इन दिनों हर तीसरे चौथे आदमी जो है ना, नाक साफ कर रहा होता है, नाक से पानी बह रहा होता है, छींकें आ रही होती है, ये उसका बेहतरीन टिप्स है। इसको इस्तेमाल करें और वीडियो अगर मेरी पसंद आए तो इसको लाइक करें और शेयर करें। थैंक्स।